My name is Imran Arshad, and we start the lecture of MIS today. Yeah, I'm sharing some screen and introduce myself, the course outline and all the stuff jo humne karna hai yahan se. Clear? Remember, my name is Imran Arshad, and from the previous approximately 10 years, I am teaching with ICMAP. And continuously teaching the management information system in ICMAP Karachi head office as well as in North Campus. Lot of experience. I done a MCS, I done a MBA, and approximately 20 certification related to IIT. Clear? If you have any question, you write it in the chat. जो कुछ आपने पूछना है वो आप मुझे चैट से पूछते चले जाएंगे, या आपने देखा होगा यहाँ एक बटन होता है रेज हैंड का, तो मैं फिर आपके क्वेश्चन आंसर का आंसर वहां देता जाऊंगा. लेकिन फर्स्ट यू हैव टू यूटिलाइज दैट थिंग कि क्या मैं कहना क्या चाह रहा हूँ और किस तरीके से आपको समझा रहा हूँ. ठीक है, दैट इज द कोर्स आउटलाइन ऑफ ICMAP मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम. एक्चुअली इट इज द IT ऑडिट. पहले IT ऑडिट के नेम से हमारे पास ये सब्जेक्ट होता था, सेमेस्टर 6 में पढ़ाते थे, फिर इसको हम सेमेस्टर 3 में लेके आए. सो इट इज द मोस्ट डिफिकल्ट वन, और इसमें हम वही चीज पढ़ाते हैं जो आगे आने वाली टेक्नोलॉजीज में आपके पास है. लाइक इन प्रैक्टिकली देयर इज अ ऑडिट अवेलेबल, ऑडिट फॉर्म्स अवेलेबल एंड दे आर मैनुअली ऑडिट द थिंग्स, बट इन IT ऑडिट वी टीच दैट वन के आगे आने वाले दिनों में व्हेन ऑल द स्टफ इज इन ऑनलाइन ATMs, online banking, online lectures like this one, everything is done electronically. उस वक्त manual काम को manage करना possible नहीं होगा. उस वक्त जो हम audit कर रहे होंगे वो IT audit की basis पे कर रहे होंगे. ठीक है, तो on the basis of that we have to make the course outline of management information system. Yeah, there is a two portion of MIS. First one, this one, section A. The information system. याद रखिएगा, in section A there is a emerging technology, the infrastructure, clear, and information and databases, then system development life cycle. Yeah, these are the four different areas. That is the basic theme जो हमें पहले basic cover करवाना है IT audit से पहले. So remember, these are two areas of MIS. First one, in which we are discussing the different general technologies of information technology, information systems. IT क्या होता है, information system क्या होते हैं, development cycle क्या होता है, वो मैं आपको one by one course outline को skip करता हूँ तो आपको वहां से अंदाजा हो जाएगा. So remember कि जो हम पढ़ाने जा रहे हैं that is much more huge. इसलिए कि हमारे पास हमें पूरा audit पढ़ाना है. Clear? The second portion is the IT audit. The first portion, if you see the picture, clear, that is the information, emerging technology. First portion is this one. It takes approximately 45 hours to cover that portion. Then we go to a second portion, and the second portion is IT audit. ऑडिट क्या होता है, ऑडिट की प्लानिंग क्या होती है, रिस्क असेसमेंट क्या होता है, एंड दैट कंटेन 5, 6 द गवर्नेंस, clear, the 7 auditing infrastructure, then 8 audit system and development process, 9 information security, and 10 is basically business continuity. So that is very huge course outline, and we recommend the book, we recommend the different things. Wo main aapko abhi batata hu ki kaise hum leke chalenge, kaise hum work karenge. We start with a scratch. जिसने IT के बारे में अलिफ बे भी नहीं आता, वी स्टार्टेड फ्रॉम दैट. IT की डेफिनेशन से स्टार्ट करेंगे, कंप्यूटर की डेफिनेशन से स्टार्ट करेंगे, वी गो फॉर दैट जस्ट फ्रॉम ABC एंड वी गो टू रीचेस टू Z. क्लियर, पहले हमें इस तरीके से मैनेज करना है. वी स्टार्टेड, सबसे पहले याद रखिएगा कि MIS के लिए वी हैव अ कोर्स आउटलाइन इन विच द फर्स्ट पोर्शन इज दिस वन, emerging technology in e-business. Clear? Like duniya mein change ho raha hai according to technology. Pehle jo manufacturing perform hoti thi ya jo selling hoti thi wo stores pe hoti thi, lekin Amazon, eBay, Walmart,
क्लियर, इन्होंने सब ने अपना पूरा बिजनेस इलेक्ट्रॉनिक कर दिया। आपने देखा पूरी दुनिया कोरोना की वजह से बंद हो गई एंड वी आर गिविंग दैट ऑनलाइन लेक्चर इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज। क्लियर, द बिजनेस लोग ऑनलाइन पे चले गए हमारे पास। तो देयर इज अ डेप्थ थिंग, लॉट ऑफ थिंग्स दैट वी डिस्कस इन दैट चैप्टर। इट टेक्स अप्रोक्सीमेटली 10 आवर टू डिस्कस दीस थिंग लाइक ईडीआई क्या होता है, ई बिजनेस क्या होता है, ई कॉमर्स क्या होता है, बी टू बी क्या है, बी टू सी क्या है, बी टू ई क्या है, बी टू जी क्या है, जी टू सी क्या है। देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग, लॉट ऑफ वर्किंग दैट वी परफॉर्म इन इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्सिंग। कभी बिजनेस को बिजनेस से कनेक्ट करना है, ये ए टू एट नहीं है, दैट इज द बी टू बी। क्लियर, देन अगर आप एक बिजनेस साइट बनाते हैं तो कस्टमर को उससे कैसे कनेक्ट करेंगे, अगर एम्प्लॉय के लिए बिजनेस वर्क साइट बनाते हैं उसको कैसे करेंगे, अगर गवर्नमेंट के लिए टैक्सेशन या एफबीआर की साइट बनाते हैं उसको कैसे मैनेज करेंगे। तो याद रखिएगा कि आज जो मैं कह रहा हूँ वो सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूँ, एंड देन वी स्टार्टेड द लेक्चर, और वो बिल्कुल स्क्रैच से हो, और वो कहां से स्टार्ट करूंगा वो भी बताऊंगा। मेरा अपना पैटर्न है, मैं उसी पैटर्न को फॉलो कर रहा होता हूँ। ठीक है, सो ई बिजनेस मॉडल, जिसमें हम आपको डिफरेंट मॉडल बताएंगे कि दुनिया में अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्सिंग चलाना है, ई बिजनेस चलाना है, अमेजोन जैसी वेबसाइट चलानी है, फेसबुक जैसा वर्क करना है, ठीक है, गूगल जैसा सर्च इंजन बनाना है, तो वो कौन सा मॉडल बनाए। देन इन अ थर्ड, ई कॉमर्स आर्किटेक्चर, ई कॉमर्स में सर्वर कैसे लगाए जाएंगे, क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होगी, कैसे सर्वर्स को अटैच किया जाएगा, क्लियर, किस तरीके से ब्राउजिंग होगी, किस तरह से चैट किया जाएगा। जब भी हम ई कॉमर्स कर रहे होते हैं तो देयर इज अ रिस्क, हैकिंग के रिस्क है, थेफ्टिंग के रिस्क है। जूम पे ही मैं क्लास ले रहा हूं और परसों की ये न्यूज थी कि जूम की 200,000 आईडीज हैक हो गई और वो 1 पेनी पे सेल हो रही थी। क्लियर, ई कॉमर्स रिस्क, सिर्फ आपके पास ई कॉमर्स पे ऑनलाइन ट्रांजेक्शन क्रेडिट कार्ड देना नहीं है, आपकी कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रीच होती है, आपकी इंपॉर्टेंट डाटा आपके पास लॉस हो सकता है आपके पास। सो वी डिस्कस ऑल द थिंग इन दैट पर्टिकुलर ई कॉमर्स क्या होता है, ई कॉमर्स का आर्किटेक्चर क्या है, बनेगा कैसे, ई कॉमर्स का रिस्क क्या है, व्हाट इज द एडवांटेज ऑफ ई कॉमर्स, व्हाट इज द डिसएडवांटेज ऑफ ई कॉमर्सिंग, वेयर वी इंप्लीमेंट द ई कॉमर्सिंग। तो याद रखना है कि ये दैट पोर्शन इज बेसिस ऑफ योर ई कॉमर्स, और ये बहुत जरूरी है। क्यों पढ़ा रहे हैं हम, इसलिए कि आप देखेंगे फ्यूचर में हमारे पास जितना कुछ अकाउंट से रिलेटेड है, कॉस्टिंग से रिलेटेड है, फाइनेंस से रिलेटेड है, और अभी भी ईआरपी हमारे पास बन गया, हम आपको कुछ सॉफ्टवेयर के बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, लाइक सप्लाई चेन हो गया ई कॉमर्स का, ईआरपी हो गया, सीआरएम हो गया, याद होगा आपने सैप का नाम सुना होगा, दुनिया का सबसे पावरफुल सॉफ्टवेयर है, इंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग, ईआरपी, ईआरपी इज दिस वन, ऑटोमेशन कर दिया गया सब कुछ। ठीक है, दुनिया में मैन्युफैक्चरिंग अगर है, प्रोडक्शन है, तो सप्लाई चेन की तरफ आ जाएगा, कस्टमर रिलेशनशिप है तो सीआरएम की तरफ आ जाएगा, इनका इंटीग्रेशन है तो ईआरपी की तरफ आ जाएगा। सबसे महंगा सॉफ्टवेयर है सैप का, सबसे हायर सर्टिफिकेशन है, आप भी कराते हैं, आईसीएमए वाले भी आपको अपॉर्चुनिटी देते हैं, कोर्स कंडक्ट कर रहे होते हैं कि सैप कर लो भाई। रीजन क्या है कि आगे आने वाले 3 सालों में 4 सालों में दुनिया तो क्रच हो गया, पाकिस्तान अभी भी पीछे है, 5-7 साल पीछे है। सो वी गो फॉर दैट वन कि हम अपने बच्चे को इतना ग्रूम कर दें कि आगे आने वाले दिनों में उसको टेक्नोलॉजी अवेयरनेस हो जाए, पूरी दुनिया टेक्नोलॉजी की तरफ रिवर्ट हो रही है। तो दिस इज द फर्स्ट पोर्शन इन विच वी डिस्कस कि ई कॉमर्स क्या होता है, उसका आर्किटेक्चर क्या होता है, उसके रिस्क क्या होते हैं, उसके मॉडल्स क्या होते हैं, अगर ई कॉमर्स बनाना चाहे वो हमारे पास क्या है, उसके कितने सॉफ्टवेयर होते हैं, ई कॉमर्स सॉफ्टवेयर क्या वर्क करेगा, ई कॉमर्स का सॉफ्टवेयर क्या काम करेगा, ई बिजनेस का सॉफ्टवेयर क्या काम करेगा, वो ई को करना है। ठीक है, जी क्वेश्चन ले रहा हूं मैं। ओके, वो हम अभी बात में नंबर जो है वो मैनेजमेंट वाले देखते हैं, उनके पास है, मैं आपको बता दूंगा, तो हम ग्रुप मेंटेन कर लेंगे आपके पास, ठीक है ना, वो आपको मैं बता दूंगा नंबर। इसके अलावा बेसिक कोई क्वेश्चन किसी को करना है तो वो। जी शर्जील, शर्जील शर्जील अनम्यूट किया मैंने तुम्हें। अमीर, यस सर। हाँ बेटा, क्या पूछ रहे हो? नहीं सर, मुझे अभी तक जो आपने सब समझाया सर, से ये समझ में आया। अच्छा अमीर, तुम बताओ तुम्हें क्या पूछना है, हैंड रेस किया था तुमने।
इजाज सर, आपने ईआरपी किस में बताया था, किस चीज में यूज होता है? बेटा जो इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन जितनी भी है, जितने फॉर्म्स जो है वो सब इंटीग्रेशन कर रहे हैं। कुछ वीडियोस आपको शो करूंगा, कुछ चीजें आपको शो करूंगा, तो वो डेप्थ में मैं बाद में जाऊंगा। सिर्फ अभी कोर्स आउटलाइन को देख लें, बुक्स को देख लें, फिर मैं जब स्टार्ट हूंगा तो बिल्कुल स्क्रैच से शो हूंगा, ठीक है? Okay, तो वो फिर डेप्थ में हम जाएंगे। आज सिर्फ ये मैं आपको बता रहा हूँ कि हमें कोर्स आउटलाइन लेके कैसे चलनी है आपके, ठीक? तो पहले जरा एक दफा कंप्लीट कोर्स आउटलाइन का ओवरव्यू देख लें, फिर जो भी क्वेश्चन करना हुआ मुझसे कर लीजिएगा। पहला पोर्शन मैं जरा वाइंड अप कर, सेकेंड वन जो मैं स्टार्ट करूंगा वो आज का जो मेरा लेक्चर होगा वो ये होगा, कंप्यूटर हार्डवेयर एंड कंपोनेंट। इसलिए कि जब तक हमें कंप्यूटर के बारे में पता नहीं होगा, उसके हार्डवेयर के बारे में पता नहीं होगा, उसको कंपोनेंट के बारे में नहीं पता होगा, तो जाहिर बात है आईटी ऑडिट तो हम कर ही नहीं सकते। तो मैं ऊपर वाला फर्स्ट सेक्शन के बजाय जो मैं स्टार्ट करता हूँ वो कंप्यूटर हार्डवेयर कंपोनेंट और आर्किटेक्चर से स्टार्ट करता हूँ। इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होगा, मैनेजमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन क्या होगा, आईटी सर्विस लेवल एग्रीमेंट क्या होगा, चेंज मैनेजमेंट क्या होगा, कैपेसिटी मैनेजमेंट क्या होगा। नेटवर्क का इतना बड़ा टॉपिक है कि तीन क्लासेस तो मेरी लैन वैन मैन की लग जाएंगी आपके पास। पूरी दुनिया में नेटवर्क कैसे बनाया जाएगा, इंटरनेट कैसे बनता है, लोकल ऑफिस कैसे कनेक्ट होते हैं, अगर मैं आपके पास इस वक्त जूम से कनेक्टेड हूं तो वो कैसे होगा, वायरलेस आर्किटेक्चर कैसे होगा, उसकी सिक्योरिटी क्या होगी। तो लॉट ऑफ नॉलेज जब आप ये सब्जेक्ट पढ़ेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि आप लोगों को आईटी में हम लोग पाकिस्तान में कितने पीछे हैं। इट टेक्स अ लॉट ऑफ थिंग, और ये हमारे पास सिजा मैनुअल का तकरीबन एक चैप्टर कंप्लीट होगा। वो मैं आपको बताता हूँ कि हमें कौन सी बुक फॉलो करनी है, वो इसके बाद डिस्कस करते हैं। तो आज जो मेरा टॉपिक होगा या जो मैं अपना कोर्स स्टार्ट करवाऊंगा वो मैं कंप्यूटर हार्डवेयर कंपोनेंट और आर्किटेक्चर से स्टार्ट कराऊंगा। जब मैं ये कंप्लीट करा लूंगा तो मैं फिर सेक्शन एक ही तरफ जाऊंगा। इसलिए कि अगर बच्चे को यही नहीं पता होगा, जो उसकी बेस ही नहीं होगी कि कंप्यूटर होता क्या है, उसके कंपोनेंट क्या होते हैं, उसके प्रोसेसर क्या होते हैं, मेमोरी कैसे काम कर रही है, ऑप्टिकल स्टोरेज कैसे काम कर रही है, जो आर्किटेक्चर है वो क्या है हमारे पास, तो जब तक हमें ये पढ़ाना बिल्कुल यूजलेस हो जाएगा, हमें बाकी चीजें समझ में नहीं आएंगी आपके पास, ठीक है? तो सेकंड पोर्शन इज द इंफ्रास्ट्रक्चर, थर्ड पोर्शन द ह्यूज वन, दुनिया में डेटाबेस यूज होती है, डेटाबेस परफॉर्म की जा रही है, लाइक नादरा की डेटाबेस है, एटीएम की डेटाबेस है, हम आपको कंप्लीट बताएंगे डेटाबेस को क्या होती है, डेटा मॉडलिंग क्या होती है, टाइप ऑफ डेटाबेसेस क्या है, गूगल कौन सा डेटाबेस यूज करता है, नादरा कौन सा डेटाबेस यूज करता है, एक अकाउंट फाइनेंस वाले कौन सी डेटाबेस करते हैं, डेटा मैनेजमेंट का फायदा क्या है, अगर डेटा आपका रिसोर्स होगा तो उसका क्या फायदा मिलेगा, आप उसको कैसे यूटिलाइज कर देंगे। जिस तरह सोशल नेटवर्क है तो वो आपके डेटा को मिसयूज करता है, कुकीज आपको यूटिलाइज करती है चीजें, फेसबुक ने आपका डेटा सेल किया आपके पास, तो डेटा इज अ रिसोर्स, कौन सा मॉडल आपको यूज करना है। तो थर्ड पोर्शन आपको डेटा की बेस के बारे में आपको बता रहा हूं, ठीक है? इसी में हम कम्युनिकेशन सिस्टम आपको पढ़ाएंगे, जिस तरह भी मैं आपसे कम्युनिकेट कर रहा हूं तो कम्युनिकेशन सिस्टम किस किस किस्म के होंगे, डीएसएस कैसे होगा, इंटरप्राइज सिस्टम क्या होगा। तो सेकेंड जो है वो सिस्टम्स की तरफ आएंगे हम, ठीक है? थर्ड जो पोर्शन है हमारा, थर्ड पोर्शन में दो पोर्शन है, पहला डेटाबेस क्या होता है और दूसरा हमारे सिस्टम्स क्या होते हैं, ऑफिस ऑटोमेशन सिस्टम क्या होगा, कम्युनिकेशन सिस्टम क्या होगा, डिसीजन सपोर्ट क्या होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होगा, न्यूरल नेटवर्क क्या होंगे, रोबोटिक सिस्टम्स क्या होगा, दुनिया में काम करने के लिए कौन से सिस्टम ज्यादा फिजिबल होंगे। तो दीज आर द सिस्टम जिनको हम अपने कोर्स आउटलाइन में डिस्कस करेंगे। तो आपको अंदाजा हो रहा होगा कि एमआईएस का कोर्स बहुत नॉलेज बेस्ड है एंड ह्यूज भी है बहुत ज्यादा, इसलिए कि इसमें आपको एक डेप्थ नॉलेज चाहिए होगी, हर चीज की नॉलेज चाहिए होगी जो आजकल दुनिया में चल रही है। एंड माय पैटर्न इज दिस वन, कि मैं बिल्कुल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को सामने रखता हूँ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को सामने रखता हूँ, सैप को सामने रखता हूँ, ईआरपी को सामने रखता हूँ, ताकि जब बच्चा मुझसे पढ़ के जा रहा हो तो जब वो मार्केट में जाए तो उसको इतनी अवेयरनेस हो कि वो एक्चुअली मार्केट को कैप्चर कर सके, ठीक है? फोर्थ पोजीशन, फोर्थ के बाद मैं क्वेश्चन लूंगा, पहले पोर्शन के बाद सेक्शन ए के बाद मैं जो आपके क्वेश्चंस हैं उनका मैं आंसर दे रहूंगा। पहले एक दफा से समझ, पहला पोर्शन पहला सेक्शन ई कॉमर्स का था, दूसरा सेक्शन इंफ्रास्ट्रक्चर का था, तीसरा सेक्शन डेटाबेस और इंफॉर्मेशन सिस्टम का था, फोर्थ सिस्टम है डेवलपमेंट, कि अगर मैं कोई प्रोजेक्ट डेवलप करना चाहता हूँ, सॉफ्टवेयर डेवलप करना चाहता हूँ, सिस्टम डेवलप करना चाहता हूँ तो उसके अप्रोचेस क्या, ठीक है? सेम उसी तरह जिस तरह कि हम अगर एक घर बना रहे होते हैं तो एकदम घर बनना शुरू नहीं हो जाता, पहले उसका मैप बनाते हैं, फिर उसको अप्रूवल कराते हैं, फिर उसको बिल्डर के पास लेके जाते हैं, फिर बिल्डर उसकी कॉस्टिंग करता है, उसके बाद उसकी डेवलपमेंट होती है, फिर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होती है। तो लॉट ऑफ थिंग,
यहाँ भी जो सिस्टम्स हैं, जो बड़े बड़े सिस्टम्स हमारे पास बन रहे हैं, सॉफ्टवेयर्स आपके पास अवेलेबल है, अकाउंटिंग के सिस्टम है, बजटिंग के सिस्टम है, फाइनेंशियल मॉडलिंग है, उनका सिस्टम क्या होगा, उनके स्टेप्स क्या होंगे, वो हम बताएंगे सिस्टम डेवलपमेंट लाइफ साइकिल में, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के सारे कंट्रोल्स हम बताएंगे। ये वो बेसिक होंगी जो आईटी ऑडिट के लिए जरूरी है। तो याद रखिएगा ये बेसिस होंगी आईटी ऑडिट के, और हम पढ़ाएंगे आईटी ऑडिट की सिजा की बुक से ही। तो जो कुछ हम आपको पढ़ा रहे होंगे वो दुनिया का स्टैंडर्ड होगा, क्लियर। हम अपनी पास से नहीं बता रहे होंगे, हम आपको वो स्टैंडर्ड सिखा रहे होंगे जो दुनिया की बेस्ट कंपनी यूज करती है। तो दिस इज द फर्स्ट सेक्शन इन विच वी टीच अ लॉट ऑफ थिंग्स। जी अब मैं क्वेश्चन ले रहा हूं। बिल्कुल वो नोट्स आप मेरी स्लाइड की पिक भी ले सकते हैं, और बुक में से भी हम कुछ कोशिश करेंगे, वो हम देखते हैं कि मैनेजमेंट की क्या पॉलिसी है, उसी की तरीके से जो मैनेजमेंट की पॉलिसी होगी वही हम आपको फॉलो कर रहे होंगे यूसुफ। तो रिमेम्बर कि जो मैनेजमेंट की पॉलिसी है उसी के मुताबिक हम जो है नोट्स आपको प्रोवाइड कर रहे होंगे। रिकमेंड बुक मैं बताता हूँ काशिफ, तो मैं बताता हूँ क्या करना है। ई कॉमर्स का मतलब यह है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्सिंग, जिसमें आप नॉर्मल सेल परचेज के बजाय ऑनलाइन सेलिंग परचेजिंग कर रहे होते हैं, वो हमारे पास ई कॉमर्सिंग कहलाता है। वो नोट्स मैनेजमेंट आपको बताएगी, पीडीएफ बना लेंगे, पीडीएफ आपको शेयर करेंगे, तो जिस तरह बाकी लेक्चर्स चल रहे हैं बिल्कुल उसी तरह से आपको फॉलो करेंगे हम लोग, तो यू डोंट नॉट वरी अबाउट दैट पर्टिकुलर थिंग। और इस सब्जेक्ट में सभी आप प्रैक्टिकल वर्क नहीं है, सारा थ्योरेटिकल है, ऑडिट थ्योरेटिकल है, उसके स्टैंडर्ड्स को थ्योरेटिकल फॉलो करना है, इसमें थ्योरेटिकल है, लेकिन प्रैक्टिकल अप्रोच आप बिल्ड कर सकते हैं, उसी की बेस पे आप फाइनेंशियल मॉडलिंग की तरफ जा सकते हैं। आपके पास बुक आपको बताता हूं भाई काशिफ, मैं बुक बताता हूं। नहीं आई मैं काशिफ, मैं सिर्फ कराची कैंपस में होता हूँ, इस्लामाबाद कैंपस के लिए दूसरे टीचर है, सही है। सैप के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। देखिए याद रखें कि अभी हम सिर्फ कोर्स आउटलाइन को डिस्कस कर रहे हैं, हम किसी पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी को डिस्कस नहीं कर रहे हैं। आपके पास पेपर का पैटर्न क्या होगा वो भी बताता हूँ, कोर्स आउटलाइन देख रहे हैं, पेपर पैटर्न हम आपको बताते हैं, एमसीक्यूज बताते हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये बेसिक है वो जो आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़े, जी काशिफ क्या पूछ रहे हो, काशिफ अनम्यूट नहीं हो रहा है। अच्छा मदिया जी, मदिया आवाज आ रही है, नहीं वो अनम्यूट नहीं हो रहा मेरे पास से, तो आप लोग प्लीज चैट पे लिख दीजिएगा। पहले तो हो रहा था, अभी प्रॉब्लम कर रहा है, अनम्यूट नहीं हो रहा मेरे पास से, सही है। ओके सेकंड मोस्ट डिफिकल्ट ऑडिट, कंप्लीट ऑडिट, याद होगा पहले ऑडिट इंश्योरेंस पढ़ाया जाता था, अभी भी ऑडिट का पूरा सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है, क्लियर। वो सीए पढ़ाया जाए जब भी ऑडिट है, ये भी वही है, हम आपको बताएंगे कि आईटी ऑडिट कैसे करना है, और वो उसमें जो 70% होगा वही ऑडिट होगा। इंटरनल ऑडिटर क्या होते हैं, एक्सटर्नल ऑडिटर क्या होते हैं, इंगेजमेंट लेटर क्या बनता है, ऑडिट चार्टर कैसे बनते हैं, रिस्क असेसमेंट की टेक्निक क्या है, सैंपलिंग कैसे करते हैं, रिस्क बेस्ड ऑडिट क्या होता है, कंप्लायंस टेस्टिंग कैसे करते हैं। तो रिमेंबर सारा कुछ जो ऑडिट में है वही हम आपको यहां पढ़ाएंगे। पहला चैप्टर आपके पास बेसिक ऑडिटिंग का होगा, उसमें हम आपको ये बताएंगे कि नॉर्मल ऑडिट में और आईटी ऑडिट में क्या डिफरेंस है। पहले हम आपको ऑडिट पढ़ाएंगे, जो ऑडिट की स्टैंडर्ड्स है हम उन्हीं को फॉलो करेंगे, एंड देन वी गो फॉर आईटी ऑडिट, ठीक है। तो पहला जो है वो प्रोसेस ऑफ ऑडिटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम है, लेकिन इसमें 80% वही ऑडिट होगा जो ऑडिट इंश्योरेंस में पढ़ाया जाता है, 20% वो ऑडिट होगा जिसमें हम एडवांस लेवल में मैनुअल ऑडिट के बजाय कंप्यूटराइज ऑडिट कर लेंगे, जो कि नीचे लिखा हुआ है कैट, ठीक। तो हम आपको
ऑडिट करवाना सिखाएंगे, लाइक अगर एटीएम का ऑडिट करना है, लाइक अगर वेबसाइट का ऑडिट करना है, अगर पूरी दुनिया में आपके पास एक कंपनी चल रही है और उसकी ऑनलाइन वर्किंग हो रही है उसका ऑडिट करना है, तो वो मैनुअली पॉसिबल नहीं है। उसके लिए जो कुछ हम कर रहे होंगे वो आईटी ऑडिट की बेसिस पे होगा। एक सेकेंड चैप्टर हमारा गवर्नेंस होगा, मैनेजमेंट क्या है, गवर्नेंस क्या है, देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अलग होते हैं, मैनेजमेंट अलग होती है, तो हम कॉर्पोरेट गवर्नेंस की बात करेंगे, गवर्नेंस फ्रेमवर्क की बात करेंगे। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में क्या क्या होते हैं, कौन लोग इन्वॉल्व होंगे, क्लियर, सीओ क्या होगा, सीएफओ क्या होगा, सीआईओ क्या होगा, सीटीओ क्या होगा, तो ये हम गवर्नेंस टीम की बात करेंगे, गवर्नेंस की बात करेंगे। फिर हम मैनेजमेंट की बात करेंगे, फिर हम बताएंगे कि गवर्नेंस पॉलिसी प्रोसीजर्स बताते हैं तो कैसे वर्क करते हैं, इंपॉर्टेंट है, पूरा टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है गवर्नेंस, दैट इज द चैप्टर नंबर टू ऑफ द सीजा। तो पहला चैप्टर सीजा का जो है वो पहला ऑडिट का है, फिर गवर्नेंस का है और बाकी चीजें उसी के इन बिटवीन है आपके पास, ठीक है। इस तरह जो इसी तरह हम पोर्शन बाय पोर्शन चलेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर ऑपरेशन को हम देख रहे होंगे, देन हम ऑडिटिंग सिस्टम इक्वायरेशन एसटीएलसी की ऑडिट को देखेंगे, फिर जो सबसे मुश्किल पॉइंट हमारे पास आता है जो चैप्टर नंबर 5 है सीजा का, वो है इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी, जिसकी बहुत वेटेज है एग्जाम। अप्रोक्सीमेटली 100 पेजेस है सिर्फ, 100 पेजेस ऑफ द बुक, कि किस तरीके से हम अपने सिस्टम्स को हैकर से बचा सकते हैं, हैकिंग क्या होती है, थेफ्टिंग क्या होती है, फिशिंग क्या होती है, सिक्योर कैसे करना है, वायरस से कैसे बचना है, एंटीवायरस कैसे यूज करना है, स्पैमिंग कैसे बचना है, लॉट ऑफ थिंग्स जो हम इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी मैनेजमेंट के चैप्टर में पढ़ेंगे। एंड ऑल द न्यू टेक्नोलॉजीज, सारी की सारी आईडीएस तक लेके जाएंगे, फायरवॉल्स तक आपको लेके जाएंगे, एक एक चीज बताएंगे, ये भी बताएंगे कि हैकिंग की टेक्निक होती क्या है, और ये बताएंगे कि उन टेक्निक से प्रोटेक्शन कैसे करनी है। तो इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी मैनेजमेंट, ठीक है, अगर है तो वो कैसे होता है, अगर उसको स्ट्रॉन्ग कर लिया जाए तो कैसे हैकर से बचा जा सकता है, क्लियर। फिर हम फिजिकल कंट्रोल की बात करेंगे, तो सबसे जबरदस्त चैप्टर है, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, लेकिन ह्यूज चैप्टर है, वो हमारे पास है सिक्योरिटी मैनेजमेंट। लास्ट चैप्टर है डिजास्टर रिकवरी, क्लियर, अर्थक्वेक आ जाए, सुनामी आ जाए, इलेक्ट्रिसिटी डाउन हो जाए, बिजनेस कंटिन्यूटी एंड डिजास्टर रिकवरी, ठीक है, दो अलग अलग टॉपिक है, VCP एंड DRP। एग्जाम में बहुत सारे MCQs से आते हैं, मैंने यहां तक भी देखा कि 15 क्वेश्चन सिर्फ VCP DRP से आ गए आउट ऑफ 70। क्लियर, तो वो पेपर का पैटर्न मैं ये जरा वाइंड अप कर लूं, तो पेपर का पैटर्न आपको बताता हूँ, आपको शो करता हूँ कि हमारे पास क्या होगा। तो 10 टॉपिक है जो कोर्स आउटलाइन की बेसिस पे हम परफॉर्म कर रहे हैं, उसी के मुताबिक हम काम कर रहे हैं। तो सबसे पहला हमारा काम यह था कि कोर्स आउटलाइन को थोड़ा सा डिस्कस करना, 10 टॉपिक है, इट टेक्स अप्रोक्सीमेटली 90 आवर्स, ठीक है, 90 आवर्स भी हम पढ़ाते हैं और कंटिन्यूसली 90 आवर्स पढ़ाते हैं। मेरा जो टॉपिक होगा, मैं जो स्टार्ट करूंगा, वो सेक्शन 2 पे कंप्यूटर हार्डवेयर आर्किटेक्चर से स्टार्ट करूंगा, ठीक है, पहली बात। सेकेंड, बुक, बुक के लिए मैं एक बुक आपको शो कर रहा हूं जो आप परचेज कर सकते हैं, ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, आपके पास PDF अवेलेबल है, कुछ मैंने ग्रुप्स बनाए हुए हैं, आप लोग भी ग्रुप बना लेंगे, उसमें हमारे पास जो हम यूज कर रहे होंगे वो सीजा का लेटेस्ट मैनुअल होगा, मैं आपको शेयर करता हूँ, ठीक है, मैनुअल की पिक्चर आपको शो करता हूँ। जो मैं बुक फॉलो करता हूँ वो मैं सिर्फ एक ही बुक फॉलो करता हूँ और वो है सीजा, मैं शेयर कर रहा हूँ आपके सामने, देखिएगा, सीजा इंफॉर्मेशन सिस्टम ऑडिटर CISA, सीजा का जो लेटेस्ट मैनुअल है वो आपको जहां से भी मिले आप वो ले सकते हैं, 2017 मैनुअल भी ले सकते हैं, 2018 मैनुअल भी ले सकते हैं, इट डजंट मैटर, लेकिन 16 से पीछे की तरफ नहीं चाहिएगा, लेकिन कुछ नई चीजें आ गई हैं, तो यहाँ जहां भी हमें बुक मिल रही थी, जो कोडू स्टेट कॉपीज मिल रही थी, जो मार्केट में मुझे उर्दू बाजार में भी नजर आई, इसलिए कि ओरिजिनल तो मैनुअल पाकिस्तान में मिलता नहीं है, तो कोडू स्टेट वो आपको 17-18 वाला मैनुअल मिल रहा है, तो 18 वाला आप ले सकते हैं, जिसको जो लेटेस्ट मैनुअल सजा का मिलेगा, हमारी पूरी कोर्स आउटलाइन
चैप्टर वन से जो टॉपिक वन से लेकर टॉपिक टेन तक जितना भी हम कवर करेंगे वो सिज़ा मैनुअल से ही फॉलो करेंगे, उसी बुक को फॉलो करूंगा मैं, और किसी बुक को फॉलो नहीं करता। बाकी सारे मेरे लेक्चर्स होते हैं, लेक्चर्स में पीडीएफ होते हैं, यू हैव टू टेक दैट वन। जो मेरी प्रेजेंटेशन होती है आप उसकी पिक ले सकते हैं, उसी को आपको फॉलो करना है, उसी से ही आपको नोट्स बनाना है, उसी से अपनी नॉलेज इंक्रीज करनी है, तो कवर करेंगे। बाकी एक एक वर्ड जो सिज़ा मैनुअल का है वो हम रीड कर रहे होंगे, एक ही बुक है, कोई और बुक मैं फॉलो नहीं करवाता। ठीक है, क्वेश्चंस ले रहा हूं मैं। वीडियो लेक्चर्स ये मैनेजमेंट पे है, वो आपको बिल्कुल शेयर करेंगे, जिस तरह मैनेजमेंट कह रही होगी उसी तरह से हम वर्क करेंगे। हाँ जी बिल्कुल, वो हमारे पास जो वीक में है वो 6 आवर होते हैं, लेकिन अब जाहिर बात है ऑनलाइन क्लासेस हैं, तो बाद में देखेंगे कि किस तरीके से इसको एडवांस करना है। मिसबा इसको कैसे एडवांस करना है आके? पेपर का पैटर्न जो है वो मैं बता रहा हूँ आपको, पैटर्न पेपर में एमसीक्यूज होंगे, कोई रट्टा क्वेश्चन नहीं है, कोई लिखना नहीं पड़ेगा आपको, अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करने 70 MCQs होंगे आपको, 70 MCQs 2.5 आवर में 2.5 आवर में आपको कवर करने होंगे, 70 MCQs होंगे। योर नॉलेज मैटर, लेकिन याद रखिएगा कि पेपर डिफिकल्ट होता है, ICMA का पेपर है, और वो भी फिर लेवल नंबर 3 है आपके पास, तो आसान पेपर नहीं है। बगैर पढ़े, बगैर चीजें, बगैर नोट्स बनाए, बगैर मेरे लेक्चर लिए, यू डू नॉट क्लियर द पेपर। ठीक है, एमसीक्यूज बेस होगा, तो जो मैं लेक्चर दे रहा हूँ, जो मैं कॉन्सेप्ट आपको दे रहा हूँ, यू मस्ट फॉलो दैट वन। कॉपी सामने रखिएगा, मैं जब बोल रहा हूँ यू मेक द नोट्स अवेलेबल, जो जो मेरी वर्डिंग होगी अगर आप पढ़ते जाएंगे तो कोई भी मुश्किल नहीं होगा पेपर को क्लियर करना। क्लियर, लेकिन याद रखिएगा कॉन्सेप्ट है, रट्टा नहीं है, हम रट नहीं सकते, एमसीक्यूज रट्टे से नहीं होते, कहीं से नहीं मिलेंगे। क्लियर, कहीं से नहीं मिलेंगे, सिर्फ नॉलेज होगी, जितना नॉलेज है वही आप शेयर कर रहे होंगे। तो रिमेम्बर कि जो हमारे लेक्चर्स होंगे वो सिज़ा मैनुअल से होंगे, कुछ एमसीक्यूज मैं देता हूँ, मैं सॉल्व करवाता हूँ, क्विजेस ले रहा होता हूँ, बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरह के हम वर्क करते हैं। तो आपकी 100% प्रिपरेशन करते हैं कि आप पहला पोर्शन कवर करें, उसका क्विज दें, दूसरा पोर्शन कवर करें, उसका क्विज दें, तो इस तरीके से हम चीजों को मैनेज कर रहे हैं। ठीक है, तो पेपर का पैटर्न ये है कि 70 MCQs होंगे और वो आपके पास 2.5 आवर में होंगे। नोट्स स्लाइड या हमारे पास जो रिकॉर्डिंग है वो मैनेजमेंट आपको प्रोवाइड कर रही है, बाकी लेक्चर्स की जिस तरह कर रही है वो उनका बिल्कुल पैटर्न है। पीडीएफ प्रोवाइड करना है, अपना बेस्ट एफर्ट कर रहे हैं कि वर्क करें, तो वो हमारे पास होगा। बुक मैंने आपको बता दी कि सिर्फ हम बुक देंगे, वो बुक हमारे पास आपको सिज़ा मैनुअल नेट से भी मिल जाएगी, अगर पुराना वर्जन चाहिए तो मैं भी दूंगा, वरना मार्केट से आपको लाजमी परचेज करनी पड़ेगी। क्लियर, याद रखिएगा कि बुक होना बड़ी जरूरी है, जहां से भी आपको सिज़ा का नया एडिशन मिले। 2020-19 मेरा ख्याल मार्केट में नहीं है, 18 तक मार्केट में है, लेकिन मेरे लिए तरफ से कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जहां से आपको सिज़ा का मैनुअल मिल जाता है, यू परचेज दैट मैनुअल, हम उसी को फॉलो कर रहे होंगे आपके। ठीक है, क्लियर। तो बेसिक हमारे पास ये कोर्स ऑफलाइन था, अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करेंगे प्रॉपरली। द फर्स्ट लेक्चर के इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी क्या होती है, बिल्कुल ऐसा समझिएगा कि आपको अलिफ बे भी नहीं आता। मैं हमेशा अपने बच्चों को बिल्कुल स्क्रैच से लेके चलता हूँ, उनके जो रिजर्वेशन है वो खत्म करता हूँ, ताकि उनकी बेसिक नॉलेज इतनी इंक्रीज हो जाए कि उनको बाद में प्रॉब्लम ना हो। बेस हमारे पास है, सही है बच्चों? यहां तक क्वेश्चंस में मेरा ख्याल है कि सिर्फ आप कोर्स आउटलाइन और इसी के पूछ रहे थे, वो मैंने कवर कर दिया सारे का सारा। ठीक है, एनीथिंग एल्स? तो पहली बात 70 MCQs होंगे, सेकंड थिंग सिज़ा की बुक होगी, मैनुअल होगा। क्लियर, सिज़ा का मैनुअल होगा, 2018 मार्केट में अवेलेबल है, मैंने खुद देखा था, 2017 या 18 आप परचेज कर सकते हैं आपके पास। क्लियर, थर्ड कोर्स आउटलाइन जिसके 10 कंपोनेंट हैं और 10 के 10 हमें फॉलो करने हैं। आज जो हम वर्क कर रहे हैं, मैं आपको दोबारा से शेयर कर रहा हूं कोर्स आउटलाइन, एंड
आई गाइडेड दैट कि ये वाला पोर्शन आज मैं कवर कर रहा हूँ और अगले दो क्लासेस जो भी मेरी होंगी वो कंप्यूटर हार्डवेयर कंपोनेंट एंड आर्किटेक्चर, ये मेरी दो क्लासेस सिर्फ इस पर्टिकुलर टॉपिक होगी। लेके जब तक हमारी बेस अच्छी नहीं होगी कभी भी हमारा आउटपुट अच्छा नहीं होगा, ठीक है। माई स्टार्टेड माई प्रेजेंटेशन, पहली वर्क है, ठीक है, प्रेजेंटेशन आ रही है आप लोगों के सामने, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लिखा हुआ आ रहा है, सबको नजर आ रहा है, प्लीज चैट पे मुझे बता देंगे मेरी प्रेजेंटेशन आ रही है आपके सामने, शो हो रही है प्रेजेंटेशन, गुड। ठीक है, तो मेजोरिटी को प्रेजेंटेशन मेरी समझ में आ रही है। आप जाहिर बात है देखें फिजिकल क्लासेस हम लोग आपके लिए कंसर्न कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह के हालात चल रहे हैं अभी दो तीन महीने तक या दो महीने तक तो मुझे नहीं लगता कि फिजिकल क्लासेस होगी, तो जब तक नहीं है तो ऑनलाइन क्लासेस, पूरी दुनिया ऑनलाइन क्लासेस की तरफ जा रही है, वो ACC है या ICAP वाले है या CA वाले है, ICMA की भी बहुत जबरदस्त इनिशिएटिव है कि वो ऑनलाइन क्लासेस की तरफ जा रहे हैं, तो मेरे लिए वही है कि मैं जो लेक्चर फिजिकल दे रहा होता हूँ वही ऑनलाइन दे रहा हूँ, तो आपका कंसर्न यही है कि आप प्रॉपरली वर्क करें। We started first one. IT क्या होता है? Clear? What is information technology? Clear? Information technology having two word. The information and technology. अब people doesn't know कि भाई IT होता क्या है, जिससे भी पूछो computer use कर रहे हैं वो IT है। Clear? The first thing, what is information technology? And before that information technology, हमें डिफाइन करना है कि व्हाट इज इंफॉर्मेशन, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द डेटा एंड द इंफॉर्मेशन। यहां पिक्चर देख रहे होंगे, डेटा एंड इंफॉर्मेशन आपको जरा वर्क नजर आ रहा होगा, साथ साथ मेरी प्रेजेंटेशन में मैं ट्राई करता हूं कि जो बिल्कुल लेटेस्ट कॉन्सेप्ट है उनको सामने रखें। डेटा हमेशा जब आपने कॉमर्स पढ़ना शुरू किया या मैथ पढ़ना शुरू किया आपको डेटा दिया जाता है, क्लियर, डेटा इज रॉ फैक्ट एंड फिगर, डेटा इज रॉ फैक्ट एंड फिगर जिनको कलेक्ट किया जाता है रिगार्डलेस ऑफ एनी मीनिंग। याद रखिएगा, कॉपीज अपने सामने रखें, जो मैं बताता जा रहा हूं वो आप नोट कर सकते हैं और वही आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा। डेटा रॉ फैक्ट एंड फिगर है जो कलेक्ट किया जाता है बल्क अमाउंट में रिगार्डलेस ऑफ एनी मीनिंग, जिसका ये नहीं पता होता कि उसका माइनिंग क्या है, मीनिंग क्या है। अभी एग्जाम्पल देता हूं तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। पहले सिर्फ डेफिनेशन लिख लें, डेटा रॉ फैक्ट एंड फिगर है जो बल्क अमाउंट में कलेक्ट किया जाता है रिगार्डलेस ऑफ एनी मीनिंग। देन जब हम डेटा को प्रोसेस करते हैं तो हमें क्या मिलता है, इंफॉर्मेशन। क्लियर, जब हम डेटा को प्रोसेस करते हैं तो इंफॉर्मेशन मिलती है। क्या, तो पहले तो बेसिक डेफिनेशन याद रखिएगा कि जब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पढ़ रहे हैं तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की पहली डेफिनेशन है इंफॉर्मेशन, और इंफॉर्मेशन क्या है, प्रोसेस डेटा। लेकिन प्रोसेस डेटा से पहले डेटा होना चाहिए, डेटा रॉ फैक्ट एंड फिगर है, जब उसको प्रोसेस करेंगे तो इंफॉर्मेशन मिलते हैं। अब आप लोग मुझे यह बताएं कि अगर मैं गूगल की एग्जाम्पल लू, गूगल की एग्जाम्पल लू, चैट पे आ जाए, मैं चैट पे आपकी आंसर्स पढ़ रहा हूं, मुझे ये बताएं गूगल के पास डेटा है या इंफॉर्मेशन है। चैट देख रहा हूं मैं आपसे, जल्दी जल्दी मुझे बताएं कि गूगल के पास डेटा है या इंफॉर्मेशन है। मेजोरिटी क्या कह रही है, गूगल के पास डेटा है, डेटा, ओके, आगे इंफॉर्मेशन, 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 डेटा, इंफॉर्मेशन, डेटा, इंफॉर्मेशन, इट मींस बोथ, जबरदस्त। इसका मतलब है कि अभी पीपल डजंट नो, आधे लोग कह रहे हैं डेटा है, आधे लोग कह रहे हैं इंफॉर्मेशन। एक्चुअली गूगल के पास डेटा है, इंफॉर्मेशन तो वो आपको देता है,
regardless of any meaning. Google collected the data. Data about what? Data about website. Data about picture. Google picture पे जाने से picture मिलेंगी. Google videos. Clear? Google map. अगर data ना हो तो भाई आपको तो पता भी ना चले आपने कहाँ जाना है. कितना आसान हो गया ना काम. Data होगा तो पता होगा. आपने map on किया, आपने direction set की, आपने कहा start पहुँचा दो भाई. अगर Google के पास data ना होता तो उसको street, house number ये पता ही ना होता. अगर data होगा तो that give the information. Google data collect करता है. And then search engine पे पहुंचते हैं. Search engine पे आप अपना topic लिखते हैं. आपने कहा ICMAP. आपने ICMAP लिखा. Google जितने भी ICMAP से related websites है, data है, वो आपके सामने search engine में display कर देगा. जो आपको पसंद आएगा उस पर क्लिक कर देंगे. Clear? So remember, Google के पास data है और when you process that data, तो आपको information मिलती है. Clear? Second example. नादरा के पास क्या है? डेटा. डेटा ऑफ ऑल ओवर द पाकिस्तान. पूरे पाकिस्तान का डेटा रखा हुआ है नादरा का. जैसे ही आप उस डेटा को प्रोसेस करते हैं, आपको क्या मिलता है? इंफॉर्मेशन. क्लियर? कैसे इंफॉर्मेशन मिलती है भाई? नादरा कैसे इंफॉर्मेशन देता है? बैंक में चले गए, हमने कहा अकाउंट खुलवाना है, उसने कहा भाई NIC दो. जैसे ही आपने NIC दिया, उसने वेरीफाई किया कि आप बैंकक्रप्ट तो नहीं है, लोन तो नहीं लिया हुआ. क्लियर? उसके बाद अकाउंट ओपन हो. सिम रजिस्टर्ड करवानी है भाई, सिम रजिस्टर्ड करवानी है. सबसे पहले आएगा थंब इंप्रेस करो. जैसे ही आप थंब इंप्रेस करेंगे तो वो थंब इंप्रेशन नादरा के साथ कनेक्ट होगा. नादरा वेरीफाई करेगा कि आपका डाटा है, फिर आपको बताएगा कि आपके नाम पे रजिस्टर्ड है. इसका मतलब है पहले डाटा होगा तो आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी, डाटा नहीं होगा तो इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी. दो एग्जांपल दे दी. गूगल की एग्जांपल दी, गूगल के पास डाटा है, आपको इन्फॉर्मेशन मिल रहा है. नादरा की डेफिनेशन दी, नादरा के पास डाटा है, आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है. तो सबसे पहले इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में इंफॉर्मेशन होना जरूरी है. मैं भी यही कर रहा हूँ. बहुत सारे डाटा से पहले आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ जो पेपर क्लियर करने के लिए, जो बेस है. जब तक हमारी बेस स्ट्रांग नहीं होगी, जब तक हम पेपर क्लियर नहीं कर सकते. इसलिए रट्टा नहीं है, इसमें रट के बड़ी बड़ी आंसर नहीं लिखने. इसमें सिर्फ और सिर्फ नॉलेज के रहे, राइट आंसर चूज करना है आपके पास. दैट इज द इंफॉर्मेशन. लाइब्रेरी में जाते हैं, थर्ड एग्जांपल. लाइब्रेरी में जाते हैं, ICMA की लाइब्रेरी में गए. लॉट ऑफ बुक्स आर अवेलेबल. सारा क्या है? डेटा. फिर आपने एक बुक को रीड किया, पिक किया, रीड किया. जैसे आपने दो तीन पेज पढ़े, आपको इंफॉर्मेशन मिली. तो डेटा और इंफॉर्मेशन में मेन डिफरेंस ये है. क्लियर? सही है? समझ में आया सबको? गुड. तो सबसे पहला तो काम हमारे पास यह है कि डाटा और इंफॉर्मेशन में क्या डिफरेंस है. देन दूसरा वर्ड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी. दूसरा वर्ड क्या है? टेक्नोलॉजी. टेक्नोलॉजी क्या होती है? पीपल डजंट नो दैट वन. टेक्नोलॉजी क्या होती है? आपके लिखिएगा, साथ साथ नोट कर लिएगा, पिक्चर ले लिएगा. अब मेरी प्रेजेंटेशन की, आप सबके पास मोबाइल है तो साथ साथ जो मैं वर्क कर रहा हूं, लेकिन याद रखें कॉपीज रखें. और जो मैं एग्जांपल दे रहा हूं वो मैटर करती है एग्जाम के लिए. इसलिए कि एग्जामिनर आपसे सिनेरियो पूछ रहा होता है, वो आपको इसी तरह का प्रैक्टिकल, जैसे मैं बता रहा हूं, प्रैक्टिकल क्वेश्चन दे देगा, कहेगा बताओ ये क्या है. तो टेक्नोलॉजी के बारे में डेफिनेशन तो मैं आपको लिखवा ही रहा हूं, आप पिक भी ले सकते हैं, लेकिन जो एग्जांपल है वो आपको खुद नोट करनी है अपनी कॉपी पे, प्रॉपर नोट्स बनाने हैं आपके. टेक्नोलॉजी इज ड्राइव फ्रॉम लेटिन वर्ड टेक्नो और टेक्निक, व्हिच मींस टू स्टडी अबाउट न्यू थिंग्स और न्यू इन्वेंशन. वेरी इंपॉर्टेंट. टेक्नोलॉजी इज ड्राइव फ्रॉम लेटिन वर्ड टेक्नो. क्लियर? किससे निकला है? टेक्नो से निकला है. टेक्नो मींस टेक्नोलॉजी. स्टडी अबाउट न्यू थिंग्स, नई चीजों के बारे में सोचना, नई चीजों के बारे में, नई इन्वेंशन के बारे में. टेक्नोलॉजी याद होगा, जब मोबाइल लॉन्च हुआ था तो कई टच स्क्रीन नहीं होता, सिर्फ मोबाइल कॉल के लिए यूज होता था. टेक्नोलॉजी बढ़ती चली गई, मोबाइल के शेप चेंज हुए, मोबाइल
का ऑपरेटिंग सिस्टम चेंज हुआ, टच स्क्रीन मोबाइल हुए, फिर टच स्क्रीन के बाद अलग अलग और टेक्नोलॉजी लॉन्च होना चाहिए, तो टेक्नोलॉजी क्लियर। एग्जाम्पल देता हूं आपको थोड़ा सा एक, तो आपको चीजें थोड़ी सी समझ में और आएंगी। लाइक जब 2G लॉन्च हुआ, आपने देखा होगा ना 2G, 3G, 4G, 5G, 3G से हम अगर बात करें तो 3G और 4G पाकिस्तान में यूज हो रहा है, 5G टेलीनोर ने इनिशिएटिव लिया है, क्लियर। तो 3G में क्या होता था, फॉर एग्जाम्पल 1 MB डेटा ट्रांसमिट होता था, तो हमने सोचा कि यार 1 MB तो बहुत ज्यादा है, आज तो ऑनलाइन मूवीज वीडियो स्ट्रीमिंग इतना ज्यादा हाई हो गया। अनफॉर्चुनेटली देखे ना, पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी अच्छी नहीं है, बैंडविड्थ अच्छी नहीं है, जिसकी वजह से हमारी वॉइस वीडियो सही तरह से नहीं आती। यूके में घर में 1 GB बैंडविड्थ दी जाती है, 1 GB/s घर में दी जाती है, इतनी जबरदस्त टेक्नोलॉजी है। और यहां हम 5K, 10K, 20K तक भी घर पे देते हैं तो बड़े खुश होते हैं कि यार बड़ी स्पीड से इंटरनेट चल रहा है। कहने को 1 MB होता है, लेकिन 1 MB में भी K में आ रहा होता है। तो 1 GB/s फाइबर के थ्रू यूके के लंदन के घर में दी जाती है, तो इतनी हाई बैंडविड्थ, इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी यूटिलाइज्ड है। 3G में 1 MB होता था, जब हमारे पास 4G आया तो फिर बढ़ गया, फिर 4 MB, 8, 16 तक चला गया। 5G says that के जो टेक्नोलॉजी है वो कहां तक पहुंच जाएगी, इसलिए कि 3G अगर 4 MB तक जा रहा था, 4G जो है वो 16 MB तक जा रहा है, तो 5G को 64 जाना चाहिए। मैंने कहा नहीं, 64,000 टाइम्स द ग्रेटर देन 4G द टेक्नोलॉजी, 64,000 टाइम ग्रेटर 4G। अभी इन्वेंट नहीं हुआ, दे आर थिंकिंग द टेक्नोलॉजी ऐसा होना चाहिए। आगे आने वाले दिनों में बैंडविड्थ इतनी बढ़ जाएगी कि आपके पास गीगाबिट आपके पास सिंगल सेकंड में ट्रांसमिट होगा, 64,000 MB तक ट्रांसमिट होगा पर सेकंड, क्लियर। तो दिस इज द टेक्नोलॉजी। तो याद रखिएगा कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में इंफॉर्मेशन का मतलब है प्रोसेस डाटा, और टेक्नोलॉजी का मतलब है कोई नई चीजें इन्वेंट की जाए जो ज्यादा बेटर हो, ज्यादा इफेक्टिव हो। लाइक एरोप्लेन लॉन्च हुए थे तो कैसे थे, बाद में कैसे बन गए, फिर जेट प्लेन कैसे आ गए, अब कैसे एरोप्लेन हैं जो कहां तक यूटिलाइज हो सकते हैं, टेक्नोलॉजी। ठीक, क्लियर। देन यहां तक लिख ले एग्जाम्पल देख ले आपके। यहां तक एनी क्वेश्चन, मैं क्वेश्चन के लिए बैठा हूं, किसी को कोई पूछना है, मैं चैट मैंने ओपन की हुई है, चैट पे आप क्वेश्चन पूछ ले, एनीथिंग। यहां तक अभी सबको समझ में आया है, सबको प्लीज रिस्पांस चाहिए मुझे आप लोगों का, चैट पे आ जाइएगा, इसलिए कि वो अनम्यूट मुझसे नहीं हो रहा, मैं क्लिक कर रहा हूं लेकिन नहीं हो रहा, आप यहां मुझे बताएं चैट पे। गुड, आगे आरेस, आगे शाबाश बेटा। बाकी लोगों को डेटा इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी समझ में आया है सबको, ठीक है, सही है भाई। टेक्नो मींस टेक्नोलॉजी, लेटन में टेक्नोलॉजी को टेक्नो कहते हैं आपके पास, वेरी गुड, शाबाश शाबाश, वेल डन। इसका मतलब है ठीक है, आईटी के भी समझाता हूं बेटा, आईटी मैंने नहीं समझाया, मैंने सिर्फ टेक्नोलॉजी समझाया, आईटी की डेफिनेशन मैं लिख रहा हूं, ठीक है, तो तुम लोग नोट भी कर लो और एग्जाम्पल भी लिखो, आईटी की एग्जाम्पल लिख रहा हूं, गुड शाबाश वेल डन। बस इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता समझते चले जाओ, क्लियर होता चला जाएगा। आईटी की डेफिनेशन मैं लिख रहा हूं आगे वाले स्लाइड पे, पिक भी ले लेना और एग्जांपल जरूर अपनी कॉपी पे लिखना। टेक्नोलॉजी, ठीक, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, द ट्रांसमिशन ऑफ डेटा और इंफॉर्मेशन फ्रॉम सेंडर टू रिसीवर विद द हेल्प ऑफ कंप्यूटर्स एंड टेली कम्युनिकेशन, दैट इज द परफेक्ट डेफिनेशन। मैंने दो डेफिनेशन लिखी हुई है, दूसरी गूगल से उठाई है और ये जो जेन्युइन परफेक्ट डेफिनेशन है वो हमारे पास है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी होता क्या है, द ट्रांसमिशन ऑफ डेटा और इंफॉर्मेशन फ्रॉम सेंडर टू रिसीवर विद द हेल्प ऑफ कंप्यूटर्स एंड टेलीकम्युनिकेशन।
अब दो तीन वर्ड्स आपके पास, क्लियर? अगर दो लोग आमने सामने बैठे हुए हैं, क्लासरूम में बैठे हुए, क्लासरूम में मैं ही आपको पढ़ा रहा हूं भाई, मैं बोर्ड पे खड़ा हुआ हूं, मैं बोर्ड पे आपको पढ़ा रहा हूं, मल्टीमीडिया मैंने लगाया हुआ है, आप मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, मैं आपको आंसर दे रहा हूं, वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है या नहीं है? क्वेश्चन आंसर में बताएं मुझे। मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर मैं क्लासरूम में खड़ा हुआ हूं, आप मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, मैं आपको आंसर दे रहा हूं, क्या वो आईटी है या नहीं है? जल्दी बताएं, शाबाश, चैट पे मुझे बताते जाएं। व्हाट द मेजॉरिटी सेज, नो नो, व्हाई नो, आंसर दे मुझे। अगर वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नहीं है तो रीजन क्या है उसका, और अगर है तो रीजन क्या है? मेजोरिटी सेज नो, लेकिन नो क्यों, वजह बताएं। अगर मैं क्लास में लेक्चर दे रहा हूं, फिजिकली आपके सामने खड़ा हूं, आपसे बात कर रहा हूं, मैं सेंडर हूं, आप रिसीवर हैं, आप मेरी बात को रिसीव कर रहे हैं, चैट में बताएं कि क्यों नहीं है, रीजन बताएं, और अगर है तो ये भी रीजन बताएं कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी क्यों है। हाँ भाई, वी आर टेक्नोलॉजी एंड कंप्यूटर ड्यूरिंग क्लास, मैं वही कह रहा हूं, मैं मल्टीमीडिया यूज कर रहा हूं, कंप्यूटर यूज कर रहा हूं, आपको लेक्चर दे रहा हूं, ओके? कंप्यूटर कम्युनिकेशन एक सिंपल वर्ड है, ठीक है? माशाल्लाह तुम लोग आहिस्ता आहिस्ता ट्रैक पे आ रहे हो, ठीक है, मुझे अच्छी चैट नजर आ रही है, जबरदस्त है। एक वर्ड, अगर मैं क्लास में मल्टीमीडिया लगा रहा हूं, लैपटॉप पे यही प्रेजेंटेशन यूज कर रहा हूं, तो वो आईटी नहीं होगा। आईटी के लिए दो चीजें जरूरत है, क्लियर? आईटी के लिए दो चीजें जरूरत है, एक चीज सबसे पहले, क्या चीज? कंप्यूटर्स, एंड सेकेंड वन इज टेली कम्युनिकेशन। अगर सेंडर रिसीवर बात कर रहे हैं और कंप्यूटर और टेलीकम्युनिकेशन नहीं, मैं ऑनलाइन लेक्चर दे रहा हूं, ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है। मेरे पास कंप्यूटर है, आपके पास भी कंप्यूटर है, आपके पास भी मोबाइल है, वाईफाई बंद कर दें आप, टेलीकॉम बंद कर दें, टेलीकम्युनिकेशन इज वाईफाई द सिग्नल, आप मेरा लेक्चर नहीं सुन सकेंगे। इसका मतलब है कि हम आईटी को यूज नहीं कर रहे, क्लियर? सेंडर रिसीवर आपस में कम्युनिकेट करें विद द हेल्प ऑफ कंप्यूटर, लाइक एटीएम पे चले गए आप, अब एटीएम में सेंडर है, आप रिसीवर हैं जिसने पैसे निकालने, एटीएम कंप्यूटर है, लिंक उसका हेड ऑफिस से है जो आपको आपका यूजर नेम वेरीफाइड करेगा। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, स्टॉक एक्सचेंज में चले गए, स्टॉक एक्सचेंज में स्टॉक का शेयर परचेस करना है, सेंडर आप रिसीवर हैं, कंप्यूटर होना आजकल जरूरी है, ऑनलाइन आप स्टॉक की शेयर परचेस कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपके पास टेलीकम्युनिकेशन, वाईफाई लिंक, केबल नेटवर्क होना जरूरी है। तो याद रखना है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में सेंडर से रिसीवर तक डेटा ट्रांसमिट होता है विद द हेल्प ऑफ कंप्यूटर्स एंड टेलीकम्युनिकेशन, लाइक फेसबुक, लाइक व्हाट्सएप, लाइक गूगल, सारी चीजें ऑनलाइन चलती हैं, वाईफाई के सिग्नल बंद कर दे, ठीक है? पहले तो मैं ये एग्जांपल देता था कि अगर आपके पास घर में कंप्यूटर है, सेंडर भी है, रिसीवर भी है, और अगर इंटरनेट बंद हो जाता है तो घर वाले अच्छे लगते हैं, आजकल तो वैसे ही घर वाले अच्छे लग रहे हैं, सारे घर वालों के साथ ही है, क्लियर? अगर सोचे कि आप टाइम में बैठे हुए, घर पे बैठे हुए और वाईफाई बंद हो जाए, तो बेटा आपको और कुछ काम करने का है ही नहीं। टेलीकम्युनिकेशन इज दिस वन, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इज दिस वन, हर काम ऑनलाइन, लेक्चर आप ऑनलाइन ले रहे हैं, शेयरिंग आप कर रहे हैं, परचेजिंग ऑनलाइन कर रहे हैं, लोगों से कंसर्न कर रहे हैं, वीडियो कॉल्स आप कर रहे हैं, लोगों से चैट आप कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इज दिस टाइप ऑफ थिंग, ट्रांसमिशन ऑफ डेटा इंफॉर्मेशन फ्रॉम सेंडर टू रिसीवर विद द हेल्प ऑफ कंप्यूटर्स एंड टेलीकम्युनिकेशन। तो याद रखिएगा कि जहां कंप्यूटर इन्वॉल्व नहीं होगा, दो लोग वन टू वन काम करेंगे, वहां इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नहीं होगा, फेस टू फेस वर्क करेंगे, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नहीं होगा, जहां टेलीकम्युनिकेशन लिंक नहीं होगा वहां आईटी नहीं होगा, वाईफाई के सिग्नल बंद कर दे आपको ईमेल नहीं आएगी, वाईफाई के सिग्नल बंद कर दे आपको मेरा लेक्चर नहीं सुनाई देगा, वाईफाई के सिग्नल बंद कर दे एटीएम पे लिंक डाउन आएगा, क्लियर? तो यू मस्ट रिमेंबर कि हमारी डेफिनेशन क्या है, क्लियर?
चले आप जरा क्वेश्चन पूछे यहां तक, मैं ले या बाकी तो हमारे पास थे, यहां तक सबको समझ में आया? क्वेश्चंस में किसी को क्वेश्चन पूछना चैट पे आ जाए, चैट पे मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आंसर दे दूंगा उसके बाद। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में इंफॉर्मेशन और डेटा दोनों दिए जा रहे हैं, आशा दोनों दिए जा रहे हैं आपके पास, ठीक है? वर्ड क्लियर है सबको? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए जरूरी है इजाज के सेंडर रिसीवर हो, उनके पास कंप्यूटर या टेलीकम्युनिकेशन लिंक होना जरूरी है, तो जब हम आईटी को प्रिफर करते हैं। अगर कंप्यूटर या टेलीकॉम नहीं होगा तो आईटी नहीं होगा। मैं और आप बात करें, सामने खड़े होकर बात करें, एक दूसरे को अच्छी से बात समझाएं, तो वो आईटी नहीं होगा। क्लियर? ठीक है। और बेटा शाबाश शाबाश, ठीक है भाई। अच्छा एक डेफिनेशन और देखें, आप देखें दोनों दे रहे हैं आयशा। अगर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है तो उसमें डेटा भी जाएगा और इंटरनेट जाएगा, वो हम दोनों आपको एग्जांपल देंगे कि डेटा कैसे। देखें गूगल ऑनलाइन ही है, उसके पास डेटा, अगर सर्च नहीं करें जब भी गूगल पर चल जाता है। फेसबुक पे बहुत सारा डेटा अवेलेबल है, याहू पे बहुत सारा डेटा अवेलेबल है, आप उसको सिर्फ लॉग इन कर दें तो डेटा जब भी मिल जाएगा, लेकिन फिर सर्च करेंगे तो यूट्यूब की अलग अलग वीडियोस आपको मिलेंगी आपके पास, ठीक है। सेकेंड डेफिनेशन जो गूगल से हमने पिक की है, जो लेटेस्ट वन है, आप भी सर्च करेंगे तो मिल जाएगी, दिस वन। क्लियर? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इज द यूज ऑफ कंप्यूटर्स टू स्टोर रिट्रीव ट्रांसमिट मैनिपुलेट डेटा एंड इंफॉर्मेशन ऑफन इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ बिजनेस और अदर इंटरप्राइज, ठीक है। एक दफा गौर से डेफिनेशन पढ़े, ये डेफिनेशन मैंने गूगल से ही पिक की है, जब भी आप आईटी की डेफिनेशन लिखेंगे गूगल पे यही आएगी। तो दोनों डेफिनेशन मैंने दी है, एक जेनरिक डेफिनेशन है जो ओवरऑल सबको कवर करती है, एक गूगल की है ये भी ओवरऑल सबको कवर करती है। वन बाय वन एग्जाम्पल दूंगा तो आपको समझ में आएगा, ठीक। दिस इज दैट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इज द यूज ऑफ कंप्यूटर टू स्टोर रिट्रीव ट्रांसमिट एंड मैनिपुलेट डेटा और इंफॉर्मेशन ऑफन इन कॉन्टेक्ट ऑफ बिजनेस और अदर इंटरप्राइज। फर्स्ट वन अकाउंट्स में देखते हैं, अकाउंट की इंफॉर्मेशन लेते हैं। पहले क्या होता, पहले आप क्या करते थे जब आपको पढ़ाना हमने शुरू किया, जब आईटी नहीं होता था तो आप रजिस्टर पे कॉलम्स बनाते थे, जर्नल जर्नल बनाते थे, ये क्रेडिट है ये डेबिट है, फिर लेजर बनाते थे, बैलेंस शीट बनाते थे, क्लियर, ट्रायल बैलेंस बनाते थे, शाम को जाके उनको कंपेयर करते थे, जब जाके बैलेंस शीट बनती थी, दैट इज वेरी डिफिकल्ट। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में भी सेम है। आज आपने सुबह अपना सॉफ्टवेयर ऑन किया, पहले स्टोर किया क्रेडिट डेबिट क्या है, जिस वक्त आपका काम किया ऑप्शन अवेलेबल है रिट्रीव ट्रायल बैलेंस, आपने जैसे क्लिक किया इंफॉर्मेशन रिट्रीव हो जाएगी। आज कितनी क्या हुई, आज का कैश फ्लो बता दो भाई, पहले स्टोर होगा फिर रिट्रीव होगा, आज की बैलेंस शीट बता दो, इम्तियाज चले गए, हाँ भाई किस ब्रांच में क्या सेल हुआ। जब तक इम्तियाज बारकोड स्वैप नहीं करेगा तो डेटा स्टोर नहीं होगा, जब तक डेटा स्टोर नहीं होगा रिट्रीव भी नहीं होगा कि कितना सेल हुआ, ओवरऑल पूरे इम्तियाज में दिन में कितना सेल हुआ, क्लिफ्टन ब्रांच में कितना सेल हुआ, भादाबाद ब्रांच में कितना सेल हुआ, पहले स्टोर होगा तब रिट्रीव होगा। अच्छा भाई ऐसा करो, रिट्रीव करने के बाद ट्रांसमिट कर दो, ईमेल कर दो, जैसा हेड ऑफिस को कर दो, सीओ को कर दो, सीएफओ को कर दो ट्रांसमिट, जिस तरह आप और क्या करें। आजकल लोग क्या कर रहे हैं, गूगल पे सर्च किया एक पिक्चर पहले से स्टोर है, उसको रिट्रीव किया, उस पर दो कमेंट डाले, उसी को शेयर कर दिया स्टेटस पे, ट्रांसमिट कर दिया। आप चाहे तो मैनिपुलेट कर सकते हैं, उसकी वर्डिंग चेंज कर सकते हैं, वैल्यूज चेंज कर सकते हैं। तो गूगल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, पहले आप इंफॉर्मेशन को स्टोर करेंगे फिर रिट्रीव करेंगे, अगर चाहे तो उसको ट्रांसमिट कर सकते हैं, और चाहे तो अगर डेटा रॉन्ग है कुछ मिस्टेक्स हुई है तो उनको मैनिपुलेट या चेंज कर सकते हैं इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ बिजनेस और इंटरप्राइज, पूरी दुनिया में या पर्टिकुलर बिजनेस की बेसिस, ठीक है। दैट इज द प्योर डेफिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। आप किसी जगह भी ले लें, अकाउंट्स में ले लें, फाइनेंस में ले लें, प्रोडक्शन में ले लें, क्लियर। आपको अभी लेक्चर दे रहा हूं, आप लेक्चर स्टोर करें, जब आपकी जरूरत हो आप पिक्चर रिट्रीव कर लें, एक दूसरे को भेज दें, चाहे तो इनके कंटेंट चेंज कर दें,
किसकी बेस में होगा? आईटी की बेसिस में होगा। इसी तरह बैंक्स, आप एटीएम पे गए, आपने जैसे ही ट्रांजेक्शन की स्टोर हो गई, आपने कहा भाई मुझे लिस्ट दिखाओ मैंने कितनी विड्रॉ किया है, रिसीव कर ले, आपने वो विड्रॉल उठाई, ईमेल कर दी अपने आप। क्लियर? ये सब जो चीजें हैं वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आती है। तो आईटी एग्जांपल। यहां तक डेफिनेशन पढ़ने के बाद किसी को कोई क्वेश्चन पूछना है तो दोबारा से आप पूछ ले। मैं चैट पे आ गया हूं। डेफिनेशन पढ़ने के बाद किसी को कोई क्वेश्चन पूछना है तो प्लीज चैट पे मुझसे पूछता जाए, जल्दी जल्दी मैं बताता चला जाऊंगा आपके। हाँ, एनीवन? इंफॉर्मेशन डेटा हमने पहले बता दिया, दोबारा इससे पूछे। स्टोर एंड रिट्रीव। स्टोर का मतलब है सेव करना, रिट्रीव का मतलब है एक्सेस करना। मतलब आप कोई चीज लिखते हैं, कॉपी में लिख रहे हैं, स्टोर हो गया, आपने दो दिन बाद कॉपी खोली तो वही पुरानी इंफॉर्मेशन रिट्रीव हो गई। रिट्रीव का मतलब है एक्सेस करना, रिट्रीव का मतलब है एक्सेस करना। ठीक है, स्टोर का मतलब कॉपी में लिखना स्टोर होगा और बाद में इसको पढ़ लेना रिट्रीव होगा। कंप्यूटर पे सेव कर देना स्टोर होगा, बाद में इसको एक्सेस कर लेना रिट्रीव होगा। इंटरप्राइज का मतलब जो है जाज वो ये है कि पूरी दुनिया में, ठीक है, हम सिर्फ एक छोटे बिजनेस की बात नहीं कर रहे, वॉलमार्ट, अमेज़न, पूरी दुनिया में। ये मैं एग्जांपल आपको देने चाह रहा हूं, मैंने अभी सिर्फ डेफिनेशन ही आपको जज किए। तो इंटरप्राइज का मतलब है पूरी दुनिया में। क्लियर? गूगल का इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे नॉर्मल नहीं है। ठीक है, यहां तक क्लियर है? इसलिए मतलब मैं मेजोरिटी कह रही है कि ठीक है, सब है भाई, वेरी गुड। छोटी छोटी क्वेश्चन आपने पूछे थे, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो गुड। मैनिपुलेट तकरीबन मेजोरिटी को क्लियर है। मैनिपुलेट का मतलब है चेंज करना, मैनिपुलेशन करना, मॉडिफाई करना। रिट्रीव का मतलब है एक्सेस करना। मैनिपुलेशन का मतलब है, चेंज करना, मतलब अकाउंट्स में आपने मिस्टेक कर दी, बाद में आपने रिट्रीव किया, रिपोर्ट निकाली, इतने का यार ये तो मिस्टेक कर दी, यहाँ तो अलग अमाउंट आता, आप दोबारा गए, आपने उसको चेंज कर दिया, वो मैनिपुलेट हो गया। ठीक है, तो मैनिपुलेशन का मतलब है चेंज करना। गुड है बच्चों, समझ में आया? ठीक, तो ये हमारे पास था। अब जरा सुनिएगा, Why we are teaching that information technology? क्यों सजा पढ़ा रहे हैं? आप ऐसा करें, दुनिया की 10 बेस्ट कंपनी ले लें, दुनिया की 10 बेस्ट कंपनी ले लें, टॉप 10 कंपनी, उसमें आपको पहले एप्पल थी, अब अमेजॉन नजर आएगी। अमेजॉन कैसे बनी दुनिया की बेस्ट कंपनी? उसने अपने स्टोर बंद कर दिया, ऑनलाइन आ गए, टेक्नोलॉजी पे आ गए। अमेजॉन बुक शॉप था, बुक सेलर था न्यूयॉर्क में, फिर यूएसए में बुक सेलर, फिर इंटरप्राइज पे आ गया, पूरी दुनिया में बुक सेलर। उसने कहा भाई दुनिया की बेस्ट कंपनी बनने के लिए सिर्फ बुक सेलिंग नहीं है, मुझे टेक्नोलॉजी वर्ल्ड की तरफ जाना है। और उसने इस साल में एप्पल को बीट करके दुनिया की बेस्ट कंपनी बन गया। एप्पल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट आ गया, अमेजॉन आ गया, जैक मा आ गया। आपको वो 10 कंपनी नजर आएंगी जो सिर्फ दुनिया में आईटी के काम कर रही है। इसीलिए भी हम ये तमाम चीजें पढ़ा रहे। दुनिया के 10 richest पर्सन देख लें आप, सारे आपको आईटी के पर्सन नजर आएंगे। दुनिया का सबसे फिजिबल बिजनेस देख लें आप, ठीक है? एग्जांपल देता हूं, 1 घंटा हो गया हमारा यार, सॉरी पता भी नहीं चला, 1 घंटा हो गया, 45 हो गए। फहीम जी सर, बेटा वो 45 पे वाइंड अप करना है लेक्चर। जी बिल्कुल सर, आप बोल रहे हैं वाइंड अप कर देता हूँ। 45 हो गया, 1 ही घंटे का था, तो फिर मेरी दूसरी क्लास भी है। थैंक यू सो मच बच्चों, कल से हम यहीं से स्टार्ट करेंगे, ठीक है? थैंक यू सो मच, जो भी क्वेश्चन हो हमारे पास। और वहीम एक बात बताओ मुझे जरा, इनको मोबाइल नंबर देना है या ग्रुप तुम लोग खुद ही बनाओगे, क्या करना है मुझे जरा थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दे दे। क्या मोबाइल नंबर दे सकते हैं आप इनको? दे सकता हूँ मैं,
जी सर। अच्छा ठीक है भाई, मेरा मोबाइल नंबर आप लोग नोट कर लो, व्हाट्सएप का एक ग्रुप बना लो, या उसमें लेगा 0300 920 9065, 0300 920 9065। फेसबुक पे भी मेरा एक ग्रुप है, ICMA IT ऑडिट इमरान अरशद, वो मेरा बहुत जबरदस्त ग्रुप है, उसमें तकरीबन 1200 पीपल है। तो आप फेसबुक का ग्रुप भी मेरा ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें आपको बुक्स और नोट्स भी मिल जाएंगे मेरे, ICMA IT ऑडिट इमरान अरशद, फेसबुक पे मेरा ग्रुप है, और 0300 920 9065 मेरा नंबर है। हम व्हाट्सएप का ग्रुप बना लेंगे, आप लोग सब उसमें आ जाना, तो जो आपको कंसर्न होंगे मैं वहां भी सॉल्व कर दिया करूँ। थैंक यू सो मच, मेरी दूसरी क्लास है, कल दोबारा से यहीं से स्टार्ट करेंगे, कोई भी इश्यूज हो तो मुझसे डिस्कस कर लेना। सब यू, थैंक यू।